और तेरे ख्यालों में गुमसुम हो जाते हैं, कोई नाम मेरा पूछे। अबे भूतनी के नीचे देख नीचे। नो नो नो। जा ऐस कर। और चाहिए मुझे, मैं बाजार जाऊंगा। मम्मा, आप मेरे साथ रहना चाहोगे या पापा के साथ? पापा के साथ। पापा के साथ क्यों? पापा के साथ रहूंगी तो तेरे जैसे 4 आ जाएंगे। Babe, what's wrong with you? Stop, babe. Stop. Why the जब खिला नहीं सकते तो पैदा क्यों करते हो? क्योंकि इतना प्यार तुमको करते हैं हम। कौन? मैडम आपका पार्सल। कितना हुआ? मैडम आपका हो गया 129 रुपए। वापस कितना देना है? अरे 21 दे दो। अच्छा ठीक है। साले दरिंदे, तेको मैंने 21 रुपए बोली, 21 नहीं बोली। निकल यहाँ से। अरे पकड़ो पकड़ो, जल्दी पकड़ो। सुनो जी, उठ जाओ, ये लो शंख बजा दो। ला बजा देता हूँ। अब क्या बजाओगे? बजा तो दिए। सुनो सुनो, लाइट बंद करो, लाइट बंद करो। ऊपर देखो, ऊपर देखो। लाइट बंद करो, लाइट बंद करो। ये देखो, मेरी घड़ी में लाइट जलती है। रब्बा तेरे अगे अर्जी मैं करदा, कुछ ज्यादा नहीं मैं थोड़ा जेहा मंगदा। हो रब्बा तेरे अगे अर्जी मैं करदा, कुछ ज्यादा नहीं मैं थोड़ा जेहा मंगदा। एक बंगला पवा दे, दूजा दुनिया घुमा दे, तीजा बन जा मैं सुपरस्टार। मैं रोज तुम सबसे चिल्ला चिल्ला के कहूँ कि 11 बजे ट्यूशन में आ जाए करो, लेकिन 12 बजने को हो रहे, अभी भी पूरे बालक ना आए। कैसे तुम सब अलग अलग पढ़ाई करूं? इतनी तो फीस भी ना देते तुम हो। तो मैडम जी चिल्ला चिल्ला क्यों कहो? आराम से कह ले करो, जैसे टाइम पान होगा अपने आप आ जाएगा। अरे ओ आराम के फूफा, चुप बैठ जा, नहीं तो एक क्वेश्चन पूछ लूंगी ना, गैल पेट में दर्द हो जाएगा तेरे। और तुम दोनों 3 दिन से कैसे ट्यूशन ना आ रहे हैं? तुम कहाँ सोच रहे हो तुम ट्यूशन ना आओगे तो मैं फीस ना लूंगी? बेटा कितने ही नागा कर लो, फीस मुझे पूरी चाहिए, पूरी।